के चेहरे पर मेरा खौफ छा रहा है। मेरे नाम की दहशत इतनी है कि मेले से पहले ही कुछ कुत्ते सर्च कर रहे थे कि किस डीजे पर कौन आ रहा है, कौन आ रहा है बाप। हम चले आए क्योंकि हम हैं तुम्हारे बाप के बाप। वो सारे